Hello children, welcome back in SST class. In the next lesson, that is fifth, and the lesson name is The Land of Dense Forests, Congo. Okay? Have you ever heard the name Congo? Yeah, it's a band's name also. It's a it's actually a band also. And that is, this Congo is different. So let's start. Here, natural regions of the earth. The natural region is an area on the earth having uniformity in climate. What they are having? Uniformity in the climate, soil, vegetation, animal and in human life. So it is called as a natural region. And these are of four types. Which are they? The equatorial region, the hot desert region, the temperate grassland, and fourth one is the tundra region. Okay. Let's start with the first, that is the equatorial region. Fine. The equatorial region extends approximately from 10 degree north to 10 degree south of the equator. The places and continents that fall in this region are South America, Africa and Southeast Asia. What they are saying, the equatorial region extends approximately from 10 degree north to 10 degree south. कहाँ पर होता है equatorial region extends, कैसा होता है? Approximately 10 degree north से लेकर 10 degree south तक. And the places and continents that fall in this region, कौन कौन से है इस इक्वेटोरियल रीजन में, कौन कौन से कॉन्टिनेंट्स और प्लेसेस हैं? साउथ अमेरिका, अफ्रीका एंड साउथ ईस्ट एशिया. इन साउथ अमेरिका द कंट्रीज दैट फॉल इन दिस रीजन आर एक्वाडोर, कोलंबिया एंड ब्राजील. राइट, अब साउथ अफ्रीका में जो, अमेरिका में जो कंट्रीज हैं जो इस रीजन में आते हैं वो कौन कौन से हैं? एक्वाडोर, कोलंबिया एंड Brazil. In Africa, the countries in of Liberia, Ivory Coast, Ghana, Nigeria, Guinea and Congo are found in this zone. Ab Africa mein kaun kaun se hai? Liberia, Ivory Coast, Ghana, Nigeria, Guinea and Congo. While in Southeast Asia, the countries of Malaysia, Indonesia, some parts of India and Australia are found in this region. Okay, children. Now, the Democratic Republic of Congo, earlier known as Zaire. Earlier, what they were called as? Zaire. Who? The Democratic Republic of Congo is our main example of the equatorial region. It is the main example of the equatorial region. Now we shall study about this country. Now about what we will learn about DRC, means Democratic Republic of Congo. So location and land surfaces of DRC. DRC, Democratic Republic of Congo, is the third largest country in Africa. Where? Africa is, it is third largest country. It is a country deep in the center of the African continent. कहाँ है ये? बहुत अंदर है. किसके? African continent के. It is situated in the tropical zone. Where it is situated? कहाँ है ये? Tropical zone में.
The equator passes through northern DRC. Equator कहाँ से पास होता है वहां के? Northern DRC से. It was ruled by Belgium till it became independent in 1960. बेल्जियम इस पे राज करता था कब तक? 1960 तक. It was earlier called as Belgium Congo. 1960 तक इसे क्या नाम से जाना जाता था? बेल्जियम कॉन्गो. द नेम वॉज चेंज टू जायरे इन 1971. इसका नाम कब चेंज किया गया? 1971 में क्या रखा गया? जायरे. वंस अगेन इन 1997 इट्स नेम वॉज चेंज टू द डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो. 1960 तक क्या नाम था इसका? बेल्जियम कॉन्गो. ओके, फिर 1971 में क्या कर दिया गया? जैरे. ओके, और अगेन कब चेंज कर दिया? 1997 में, और क्या रखा गया? डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, विच इज इट्स प्रेजेंट नेम, जो हाल में भी उसका नाम वही है. द कैपिटल इज किंशासा. उसका कैपिटल का नाम क्या है? किनशासा. कॉन्गो ऑक्युपाइज द हार्ट ऑफ कॉन्गो बेसिन, विच इज द वास्ट लो लाइंग एरिया सराउंडेड बाय माउंटेन्स एंड ऑल थ्री साइड्स. उसके क्या है? तीनों साइड से बड़े बड़े पहाड़ हैं. द जायरे रिवर इज द सेकेंड लॉन्गेस्ट रिवर इन अफ्रीका आफ्टर द नाइल. Children, do you know the longest river in Africa? It is Nile. And second long, Zaire. Fine. Next comes climate. What comes? Climate. अब DRC का climate के बारे में पढ़ाई करेंगे, okay? Being near the equator, the climate in the most parts of DRC is very hot. थ्रू आउट द ईयर. कैसे रहता है? बहुत गर्म रहता है. डीआरसी का क्लाइमेट इक्वेटर के पास होने के कारण हमेशा कैसा रहता है? गर्म रहता है. द इवेपोरेशन ऑफ वॉटर ड्यू टू द हाई टेम्परेचर ड्यूरिंग द डे मेक्स द ह्यूमिडिटी वेरी हाई. क्या होता है ना कि दिन में धूप बहुत होने के कारण क्या होता है कि पानी का इवेपोरेशन हो जाता है, बाष्पीभवन हो जाता है पानी का, ठीक है? इसके कारण क्या होता है वहां पे? ह्यूमिडिटी भी हाई है. इट कॉजेस क्लाउड्स टू बिल्ड अप बाय आफ्टरनून. इसकी वजह से क्या होता है? दोपहर में कभी कभी बादल भी छा जाते हैं. एंड रेन कम्स डाउन एट अबाउट 4 PM, और 4 बजे के करीब करीब क्या होता है वहां पे? बारिश भी होती है. इट हैपेंस ऑलमोस्ट एवरी डे. रोज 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 ये चीजें वहां होती है पूरे साल में, मेकिंग द रीजन वन ऑफ द वेटेस्ट इन द वर्ल्ड. इसके कारण पूरे साल वहां का क्लाइमेट कैसा होता है? गीला गीला, पूरा हर जगह गीला रहता है, और उसे सबसे गीला रीजन करके भी पूरे वर्ल्ड में जानते हैं. In some parts of DRC, especially in the south, it does not rain so much, while the summer is hot and wet, the winter is cool and dry. Okay? Now the next is vegetation. Congo has a hot and humid. Congo has a hot and humid climate. Which is excellent for the growth of plants. For the growth of plants, due to this region is covered with dense forest called tropical rainforest or evergreen forest. Congo has a hot and humid climate, which is excellent for the growth of plants. आपको पता है कि गर्म और ह्यूमिड वातावरण के कारण यहाँ पे प्लांट्स की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है. ड्यू टू दिस रीजन इज कवर्ड विद डेंस फॉरेस्ट. जिसकी वजह से यहाँ पे कैसे हैं? जंगल बहुत घने हैं.
इसको इसके लिए क्या बोला जाता है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट और एवरग्रीन सदाबहार हरे भरे जंगल। ठीक है, दिस फॉरेस्ट हैव अ लार्ज वैरायटी ऑफ ट्रीज एंड प्लांट्स इन अ स्मॉल एरियाज। वहां पे क्या है, बहुत सारी वैरायटीज है किसकी, पेड़ पौधों की, और छोटे छोटे जगहों में वहां पर क्या है, प्लांट्स हैं। हियर ट्रीज आर वेरी टॉल विथ थिक अंडरग्रोथ ऑफ श्रब्स एंड बुशेस। चिल्ड्रन नाउ डू आई नीड टू टीच यू व्हाट इज श्रब्स एंड बुशेस? गुड, नो। दे ऑल्सो हैव अ डेंस ग्रोथ ऑफ क्रीपर्स एंड क्लाइंबर्स। यू नो क्रीपर्स एंड क्लाइंबर्स एज वेल एज यू नो द बुशेस एंड श्रब्स, विच आर फुल ऑफ फ्लावर्स। कैसे हैं, फुल ऑफ फ्लावर्स। सच डेंसिटी ऑफ वेजिटेशन प्रिवेंट्स सनलाइट फ्रॉम रीचिंग द ग्राउंड। अब ये इतने डेंस वेजिटेशन होने के कारण क्या होता है ना, कि सनलाइट धरती तक या जमीन तक पहुंच ही नहीं पाता है ना। इन पार्ट्स ऑफ सदर्न कॉन्गो वेयर द क्लाइमेट इज नॉट सो हॉट एंड वेट। अब इसके सदर्न पार्ट ऑफ कॉन्गो में क्या होता है, क्लाइमेट इतना हॉट या वेट नहीं है। द वेजिटेशन इज डिफरेंट, उसका वेजिटेशन कैसा है, डिफरेंट है। हियर वी हैव ग्रासलैंड्स विद शॉर्ट शॉर्ट ट्रीज। कैसी ग्रासलैंड्स है, छोटे छोटे पेड़ पौधे हैं। सच काइंड ऑफ वेजिटेशन इज कॉल्ड एज सवानास। उन्हें क्या कहते हैं, सवानास। छोटे छोटे जो वहां पे पेड़ पौधे हैं उन्हें क्या कहते हैं, सवानास। और पहले के इसको क्या बोलते हैं, जहां पे बहुत मतलब घने जंगल है, जहां पे सूरज की किरणें भी नहीं पहुंच रही है धरती तक, उसे क्या कहेंगे, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट। क्या कहेंगे, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। वेरी गुड। नाउ मूविंग टुवर्ड्स नेक्स्ट टॉपिक, इट इज वाइल्ड लाइफ। व्हाट इज वाइल्ड लाइफ? अ लार्ज वेराइटी ऑफ वाइल्ड लाइफ इज फाउंड इन द फॉरेस्ट एंड सवानास ऑफ DRC। बहुत सारे तरीके के क्या मिलते हैं हमको, वाइल्ड लाइफ। कहाँ पर, सवानास, इन द फॉरेस्ट एंड सवानास ऑफ DRC। एलिफेंट्स, बफलोज, गोरिल्लास, चिंपांजीज, बाबून्स, हिप्पोपोटेमस एंड लायन, लिपर्ड्स, जिराफ, जीब्रास, ओकेपीज, वॉल्स, वुल्व्स एज वेल एज एलिफेंट्स एंड शिम्पांजीज रोम अराउंड द सवानास। अभी कितने सारे प्रकार के यहाँ पे प्राणी मिलेंगे वाइल्ड लाइफ, एलिफेंट, बफलोज, गोरिल्लास, चिंपांजीज, बाबून्स, हिप्पोपोटेमस एंड रिनोसेरस एंड सम मैमल्स फाउंड इन द फॉरेस्ट। ओके, लायन, लिपर्ड्स, जिराफ्स, ज़ेब्रास, ओकेपीज, वुल्व्स एज वेल एज एलिफेंट्स एंड चिंपांजीज रोम अराउंड द सवानास। रोम अराउंड द सवानास मीन्स आपको चिंपांजीज और एलिफेंट्स कहाँ मिलेंगे, सवानास में ऐसे ही घूमते घामते मिलेंगे। फाइन। क्रोकोडाइल्स आर फाउंड इन द प्लेंटी इन द रिवर्स। क्रोकोडाइल्स मीन्स वॉट, यस, मगरमच्छ। कहाँ मिलेंगे, रिवर्स में, वो भी इक्के दुक्के नहीं, बहुत सारे। देर आर मेनी टाइप्स ऑफ बर्ड्स एंड इंसेक्ट्स इन द फॉरेस्ट। बर्ड्स और इंसेक्ट्स पता है ना क्या है, अमंग द इंसेक्ट इज फाउंड द डेंजरस टेस्टीज फ्लाई, सिट्स फ्लाई, ओके, विच कॉजेस स्लीपिंग सिकनेस। विच कॉजेज स्लीपिंग सिकनेस, एक अलग तरीके की वहां पे सिट्स फ्लाई है जिसके कारण क्या होता है, सोने की बीमारी होती है। सोने की मतलब गोल्ड वाला नहीं, सोना, स्लीपिंग वाली बीमारी। हैविंग अ प्लेंटी ऑफ फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ, DRC इज कॉल्ड द नेचुरल जू ऑफ द वर्ल्ड। क्या कहा जाता है इसके कारण, नेचुरल जू ऑफ द वर्ल्ड, राइट। द नेक्स्ट इज नेचुरल रिसोर्सेस। DRC हैज रिच नेचुरल रिसोर्सेस। देर आर वास्ट मिनरल्स डिपॉजिट्स इन द सदर्न DRC, स्पेशली ऑफ कॉपर,
कोबाल्ट, गोल्ड, यूरेनियम एंड डायमंड्स। बाप रे, डीआरसी में गोल्ड और डायमंड्स भी मिलते हैं। गुड। इट इज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ कोबाल्ट एंड इंडस्ट्रियल डायमंड्स इन द वर्ल्ड। डीआरसी में सबसे ज्यादा क्या मिलेगा आपको? कोबाल्ट। और द हाईएस्ट प्रोड्यूसर ऑफ व्हाट? इंडस्ट्रियल डायमंड्स। मोस्ट ऑफ द मिनरल्स आर एक्सपोर्टेड। यहां से बहुत सारे मिनरल्स का एक्सपोर्ट किया जाता है। With about 48% of the land covered with forest, DRC has one of the best forest resources in Africa. Children, this is really very interesting. Just go through the books once when you'll get the book and you will see you are developing interest in the SST again. Okay, now the next, farming is done in large areas from where forests have been cleared. खेती भी होती है यहाँ पे जहां से सारा फॉरेस्ट का एरिया क्लीन कर दिया जा चुका है. The major food crops are cassava, maize and rice. सबसे ज्यादा यहाँ पे कौन से किसकी खेती की जाती है? Cassava, maize and rice. Cassava is the staple food, वहां का फेवरेट फूड में से एक है. ओके, कॉफी, कोको, कोका, रबर एंड कॉटन आर ऑल्सो ग्रोन. और इसके अलावा क्या क्या चीजें उगाई जाती है वहां पे? कॉफी, कोको, सॉरी कोका, रबर एंड कॉटन. एंड मोस्ट ऑफ दीज आर एक्सपोर्टेड. एंड मोस्ट ऑफ दीज आर एक्सपोर्टेड. वॉटर इज अनदर इम्पोर्टेंट नेचुरल resource. Water is another important natural resource. Dams built on the rivers produce electricity. Wow, so many interesting things are happening there. Where it is another important natural resources, dams built on the rivers produce electricity. To produce electricity. Fine. Now we will see the life of the people in DRC. अभी तक क्या देखा हमने वहां का? क्लाइमेट देखा, वेजिटेशन देखा, वाइल्ड लाइफ देखा, नेचुरल रिसोर्सेस देखा. नाउ विल सी द लाइफ ऑफ द पीपल. DRC इज थिनली पॉपुलेटेड. बहुत ज्यादा वहां पे लोग नहीं रहते हैं. मोस्ट पीपल लिव इन विलेजेस इन द हाईलैंड्स इन द ईस्ट एंड अलोंग द रिवर्स. बहुत से लोग वहां पे कहाँ रहते हैं? गांव में रहते हैं. और वो भी कहाँ पे? रिवर्स के साइड में रहते हैं, ईस्ट में. ओके, ओनली अबाउट 30% पीपल लिव इन सिटीज. सिर्फ 30% लोग कहाँ रहते हैं? सिटी में. और बाकी कहाँ रहते हैं? अपने गांव में. द कॉन्गो रीजन हैज अ फ्यू इंडस्ट्रीज लाइक टेक्सटाइल्स, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, टोबैको एंड फूड प्रोसेसिंग. वहां पे बहुत ज्यादा ऐसा इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं है. बहुत कम वहां पे क्या क्या है इंडस्ट्रीज लाइक टेक्सटाइल, कपड़ों का, पेट्रोल का, टोबैको, तंबाकू का और फूड प्रोसेसिंग का. बहुत कम पैमाने पे वहां पे इंडस्ट्रीज हैं. दिस आर लोकेटेड इन द मेजर सिटीज ऑफ किंशासा, लुबुम्बाशी एंड मातादी. ओके, कहां पे है? किंशासा, लुबुम्बाशी एंड मातादी. लोकेटेड इन द एंड रेल एंड रोड कनेक्ट सिटीज विद ईच अदर. और इन सारी चीजों को क्या कनेक्ट करता है? रोड, रोडवेज एंड रेलवेज. ओके, बट लैंड ट्रांसपोर्ट इज नॉट सो वेल डेवलप्ड. पर वहां का ट्रांसपोर्टेशन कैसा है? बहुत ज्यादा डेवलप्ड नहीं है. वाटर ट्रांसपोर्ट ओवर रिवर कॉन्गो एंड other rivers is the major means of transport. Water transport के लिए कौन सा river use करते हैं? Congo river. और water transport यहाँ का सबसे बड़ा transport माना जाता है. Matadi is the main seaport and Kinshasa, the capital city, is an important river port. वहाँ के port कौन से हैं? Matadi and Kinshasa. Modern facilities are available in the cities. The rich city dwellers live in houses
live in the houses. Modern facilities are available in cities. The rich city dwellers live in houses and apartments and drive cars. Wow! वहाँ पे क्या मिलेगा आपको? Apartments भी मिलता है, house भी मिलते हैं and they drive car also. But the poor live in crowded, unhealthy conditions in slums. पर जो गरीब लोग हैं वो कहाँ रहते हैं? Slum area में रहते हैं, बहुत ही खराब conditions में. Villages live in thatched huts in separate tribes or groups. Villages कहाँ पे रहते हैं? Huts in झोपड़ियों में. कहाँ रहते हैं? Tribes or groups. कहीं अलग जगह रहते हैं अपने groups के साथ या tribe के साथ. Each having their own customs. और हर एक का अपना अपना एक तरीका होता है. There are about 200 tribes in DRC. बाप रे बाप, 200 से ज्यादा ट्राइब्स है वहां पर. कहां पे? डीआरसी में. द बंटू इज द लार्जेस्ट ट्राइब. और सबसे बड़ी ट्राइब कौन सी है? बंटू. दे आर टॉल एंड हैव कर्ली हेयर. कैसे हैं वो लोग? लंबे और घुंघराले बाल. द मोस्ट वेल नोन इनहैबिटेंट्स ऑफ डीआरसी एंड सम अदर कंट्रीज इन अफ्रीका आर पिग्मीज. क्या होते हैं? पिग्मीज. सुना होगा आपने पिग्मीज नाम. लॉन्ग एगो पिग्मीज प्रोबेबली लिव थ्रू आउट डीआरसी. पिग्मीज पूरे कहाँ रहते थे? डीआरसी में एंड अदर पार्ट ऑफ सेंट्रल अफ्रीका. बट नाउ दे आर फ्यूअर इन नंबर. पर अब कैसे? कम होते जाते हैं ना लोग डे बाय डे. वैसे वो पिग्मीज का भी नंबर कम हो गया है. एंड लिव ओनली इन सर्टन पार्ट्स ऑफ द रेन फॉरेस्ट. अब कहाँ रहते हैं पिग्मीज? कहीं छोटे पार्ट्स में, रेन फॉरेस्ट में वो लोग रहते हैं. पिग्मीज आर शॉर्ट इन हाइट. पिग्मीज कैसे होते हैं? हाइट कैसी होती है उनकी? छोटी होती है. ओके. दे गेट देयर फूड बाय हंटिंग एनिमल्स एंड गैदरिंग प्लांट्स प्लांट फूड्स. बाप रे, स्टिल व्हाट दे आर डूइंग? दे आर हंटिंग. दिस इन दिस ईरा ऑल्सो दे आर हंटिंग फॉर द फूड. What they are hunting? They are hunting the animals and they are getting their food by plants. They live in camps which they occupy for only a week. वो लोग क्या करते हैं? Camps बनाते हैं एक एक हफ्ते के लिए, और एक एक हफ्ते के लिए शायद वो लोग migrate करते होंगे. Then they move to a new place. एक जगह एक ही हफ्ते रहने के बाद वो तुरंत दूसरे हफ्ते दूसरे जगह चले जाते हैं. दे मेक हट्स आउट ऑफ ब्रांचेस एंड लीव्स. वो क्या करते हैं? एक झुग्गी टाइप या झोपड़ी टाइप चीज बनाते हैं. किससे? पत्तों से और टहनियों से. सीन्स द वेदर इज हॉट एंड ह्यूमिड द ट्राइबल पीपल डू नॉट वेयर मेनी क्लोथ्स. वहाँ पे क्लाउडी रहता है पूरा क्लाइमेट, और गर्मी बहुत ज़्यादा रहने के कारण वो लोग बहुत ज़्यादा कपड़े नहीं पहनते हैं. But on special occasions they wear colorful costumes. पर अगर कोई त्यौहार रहा तो कैसे पहनते? Colorful costumes. They enjoy singing, dancing and telling stories. वो लोग कहानियां बोलते हैं, वो लोग गाने गाते हैं, वो लोग डांस भी करते हैं. Yes. The Democratic Republic of Congo, DRC, relies on its rivers, lakes for much of its transportation. Thus, it is developing fast from the point of view of the potential of the hydro power generation. DRC ranks first in the world. Wow, it's great. Children, you might have seen this chapter is really very interesting, and which is totally dependent on DRC, means the Democratic Republic of Congo. I hope you like this chapter. You will go through it. You will listen this video often so that you can come to know each and everything about this. Okay. Hope you will be at home safe. You will take proper measures. Right. Study hard, children. Thank you.